इस बार घर छोड़ देना है। ये मुर्गी बिजली कड़कने वाला गोली खा लेती है और फिर से बतख भी एक दो तूफान वाला गोली खा लेता है और ये गधा तो बादल वाला गोली खाता है फिर ये बादल में गायब हो जाता है। अरे बाप रे! सुअर अपने बाप को समझाता है कि उससे बारिश होगा और हम लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर दोनों बारिश का गोली ढूंढने लगता है, तभी ये मुर्गी बवंडर की गोली खा जाती है। ये कैसे हो गया? अरे रुक जा। दूसरी मुर्गी हिलाने वाला गोली खा लेती है, मतलब हिलने वाला। फिर दोनों ढूंढते ढूंढते बारिश का गोली मिल जाता है, लेकिन भुक्कड़ बतख उसको खा जाता है। फिर सुअर का दिमाग सटक जाता है तो उसको पकड़ के अचानक से बतख के अंदर गैस बनता है और गोली को आसमान की ओर छोड़ देता है, जिससे आसमान से तेज बारिश होने लगता है और सारे पेड़ पौधे फिर से हरे भरे हो जाते हैं।